आज तो हम होली के लिए बहुत सारा सामान खरीदेंगे चिंटू, जो तुझे लेना हो ले लेना। आज इतना सामान लूंगा कि भाई का पोपट हो जाएगा। भैया मैं यह लूंगा। 1 मिनट रुको चिंटू, मैं देखता हूँ कितने पैसे का है। यह तो 1490 का है। लाओ मुझे पैसे दो, सामान का पेमेंट कर देता हूँ। आज तो मुझे सामान खरीद कर मजा आ रहा है। भाई मुझे ब्रेड का पैकेट भी लेना है। ब्रेड के पैकेट का रेट देख लेता हूँ। 1150, ये तो 1150 रुपए का है। इसके भी 1150 रुपए निकाल लेता हूँ दुकानदार को देने के लिए। ये तो 690 का है और हमारे पास कम पैसे बचे हैं। इतने कम पैसे में ये नहीं आएगा। अगला भाग देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।